दोस्तों आप सभी को पता है कि हम लोग इंडिया का सबसे लग्जरी ट्रक बनवा रहे हैं, जिसके लिए हम लोग गाड़ी का बम्पर चेंज करवा रहे हैं और पहली बार इंडिया में एयर सस्पेंशन सीट वेंटिलेटेड फीचर के साथ आ रहा है। दोस्तों घर में तो आप लोगों ने देखा है कि इस टाइप का एसी घर में लगता है और इस तरह का बड़ा एसी हमारे ट्रक में भी लगने वाला है। दोस्तों पिछला रील बताया था कि फ्रिज लगने वाला है, तो ये देखिए फ्रिज आ चुका है और ये मीडियम साइज है, ना ज्यादा बड़ा ना छोटा। पानी भी आ जाएगा 6-7 बोतल और हरा सब्जी खाने पीने का सामान भी इसमें आ सकता है। तो बहुत ही इजी मेरे सीट के पीछे लगने वाला है ये हमारा फ्रिज। और सबसे खास बात ये हमारा फ्रिज -20 तक जाता है, तो मात्र 10 से 15 मिनट में ये फ्रिज बर्फ जमा देता है। तो दोस्तों बस कुछ दिन और इंडिया का नंबर 1 ट्रक बन रहा है।